ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਡੇਲੀ ਪੋਸਟ ਪੰਜਾਬੀ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਡਾਊਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਕਰਫਿਊ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਇਸ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਜੇ ਕਹੀਏ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਡਾਕਟਰਸ, ਨਰਸਿਸ, ਪੈਰਾਮੈਡੀਕਲ ਸਟਾਫ ਸੀ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵੀ ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ, ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ। ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਕੁੱਟਮਾਰ ਹੁੰਦੀ ਹੋਈ ਦਿਖੀ, ਸਖਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੋਈ ਦਿਖੀ, ਉਹਦੀ ਆਲੋਚਨਾ ਵੀ ਕੀਤੀ, ਤਾਂ ਨਾਲੋਂ ਨਾਲ ਉਸ ਤੇ ਬਾਅਦ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਉਹ ਰੂਪ ਵੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਜੋ ਸ਼ਾਇਦ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਲੰਗਰ ਸੇਵਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਦਦ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਜਨਮ ਦਿਨ ਤੱਕ ਮਨਾਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ, ਤਾਂ ਆਖਿਰਕਾਰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰਿਸਪੌਂਸ ਕੀ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਆਖਿਰਕਾਰ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਪੂਰੀ ਡਿਊਟੀ ਰਹੀ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਸੀਗਾ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੋਕ ਕੀ ਸੋਚਣ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੁਰਾਣੀ ਧਾਰਨਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਟੇਟ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਨਾਖੁਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨਸ ਲਗਾਤਾਰ ਲੱਗਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਈ ਖੈਰ ਉਦਾਹਰਨਾਂ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰ ਸਿੱਧ ਵੀ ਕਰ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਪਰ ਇਸ ਪੂਰੇ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਜਾਣਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਰਿਸਰਚ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਰਿਸਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿ 70% ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਮੰਨਿਆ ਕਿ ਆਖਿਰਕਾਰ ਪੁਲਿਸ ਸਹਿਯੋਗੀ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਕੁਲਦੀਪ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਪੁਲਿਸ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਰਿਸਰਚ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਰਿਸਰਚ ਦੇਖਿਆ ਸੋਚਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਮਾੜੇ ਨੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਬੜੀ ਬੁਰੀ ਨਿਗਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਭਾਵੇਂ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਕਈ ਥਾਵੇਂ ਡਿਊਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਈ ਥਾਵੇਂ ਠੀਕ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮਾੜਾ ਆਚਰਣ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੁਮਿਤ, ਆਪਨੇ ਮੁਝੇ ਮੌਕਾ ਦਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਰਿਸਰਚ ਕੋ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੂੰ। ਆਪਨੇ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਜੋ ਕੋਵਿਡ-19 ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ, ਇਸਮੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਸਟੇਕ ਹੋਲਡਰਸ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਹੈ, ਨਰਸਿਸ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰੋਲ ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੇ ਪਲੇ ਕੀਆ। ਅਗਰ ਹਮ ਬਾਤ ਕਰੇ ਪੁਲਿਸ ਕੀ, ਤੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੁਲਿਸ ਕੀ ਜੋ ਇਮੇਜ ਹੈ ਵੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਥਰਡ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਪੁਲਿਸ, ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਇਸਕਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਬੇਸ ਬਤਾ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਕਿਉਂ ਪੁਲਿਸ ਕੀ ਇਮੇਜ ਹਮੇਸ਼ਾ 50% ਜਾਂ 60% ਸੇ ਨੀਚੇ ਹੀ ਰਹਿਤੀ ਥੀ ਕਿ ਵੋ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੁਲਿਸ ਕੋ ਕ੍ਰਿਟੀਸਾਈਜ਼ ਕੀਆ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਉਸਕੇ ਪਿੱਛੇ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਥਰਡ ਪਾਰਟੀ ਹੈ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੀਡੀਏਟਰ ਕਾ ਕਾਮ ਕਰਤੀ ਹੈ। ਦੋ ਪਾਰਟੀਓ ਮੇਂ ਅਗਰ ਕਨਫਲਿਕਟ ਹੋਗਾ ਤੋ ਲੋਕ ਪੁਲਿਸ ਕੋ ਤਬ ਯਾਦ ਕਰੇਂਗੇ ਜਬ ਕਨਫਲਿਕਟ ਹੋਗਾ, ਤੋ ਪੁਲਿਸ ਕੀ ਇਮੇਜ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਸ ਲਈ ਬੈਡ ਮਾਨੀ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਏਕ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਕੋ ਵੋ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਕਰੇਂਗੇ ਤੋ ਦੂਸਰਾ ਡਿਸਸੈਟਿਸਫਾਈ ਹੋਗਾ, ਤੋ ਜੋ ਡਿਸਸੈਟਿਸਫਾਈ ਹੋਗਾ 50% ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਵੋ ਹੋ ਗਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਬ ਮੈਨੇ ਨਿਆ ਸਰਵੇ ਕੀਆ, ਹਮਾਰਾ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਰਿਸਰਚ ਕਰਤਾ ਰਹਿਤਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕੇ ਉੱਪਰ, ਪੁਲਿਸ ਕੀ ਇਮੇਜ ਪੇ, ਪੁਲਿਸ ਕੇ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਪੇ, ਪੁਲਿਸ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਪੇ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਇਹ ਸਰਵੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਕੀ ਜੋ ਇਹ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਥੀ ਲੋਕਡਾਊਨ ਕੇ ਟਾਈਮ ਪੇ ਇੱਕ ਸਰਵੇ ਕੀਆ, ਜੋ ਔਨਲਾਈਨ ਸਰਵੇ ਥਾ, ਜੋ ਕਿ ਅਭੀ ਮੇਰਾ ਕੰਟੀਨਿਊ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੈਨੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, ਪੰਜਾਬ ਔਰ ਹਿਮਾਚਲ, ਅਭੀ ਹਿਮਾਚਲ ਸੇ ਮੇਰੇ ਰਿਸਪੋਂਸਿਸ ਆ ਰਹੇ ਹੈ, ਤੋ ਇਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸਰਵੇ। ਪਰ ਜੋ ਮੈਨੇ ਅਭੀ ਕੀਆ ਇੰਡੀਅਨ ਪੁਲਿਸ ਕਾ ਰੋਲ, ਤੋ ਇੰਡੀਅਨ ਪੁਲਿਸ ਕੇ ਰੋਲ ਮੇਂ ਇਹ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕੋ ਨੇ ਇਸਕੋ 70 ਸੇ 90 ਕੇ ਬੀਚ ਮੇਂ ਰੇਟ ਕੀਆ ਹੈ, 90% ਤੱਕ ਮੀਨਸ ਲੋਕੋ ਨੇ ਬੋਲਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਅੱਛਾ ਕਾਮ ਕੀਆ ਹੈ। ਤੋ ਇਸਕਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਮੇਂ ਲੋਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਨੇ ਮੇਂ, ਲੋਕੋ ਕੋ ਸਰਵਿਸਿਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਨੇ ਮੇਂ, ਲੋਕੋ ਕੇ ਸਾਥ ਉਨਕੋ ਮੈਡੀਕਲ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਨੇ ਮੇਂ, ਉਨਕੋ ਇੰਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਕਰਨੇ ਮੇਂ, ਮਤਲਬ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰੋਲ ਚੇਂਜ ਕਰਕੇ ਲੋਕੋ ਕੇ ਸਾਥ ਜੁੜਾ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਪੁਲਿਸਿੰਗ ਜਿਸਕੋ ਹਮ ਕਹਤੇ ਹੈਂ, ਜਿਸਕੇ ਕਾਰਨ ਲੋਕੋ ਕੀ ਹੈਲਪ ਹੋਈ ਔਰ ਲੋਕੋ ਕੋ ਲਗਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਅੱਛਾ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਪੁਲਿਸ ਫੇਲ ਹੋਈ ਹੈ ਵਹਾਂ ਵਹਾਂ ਪੇ ਦੂਸਰੇ ਸਟੇਕ ਹੋਲਡਰ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਏ। ਜੈਸੇ ਕਹੀਂ ਪੇ ਆਪਣੇ ਨਿਊਜ਼ ਮੇਂ ਦੇਖਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕਹੀਂ ਪੇ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਏ, ਲੋ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਕੋ ਮੇਨਟੇਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਏ, ਵਹਾਂ ਪੇ ਡਾਕਟਰੋਂ ਕੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਅਟੈਕ ਹੋਏ ਹੈ, ਤੋ ਜਹਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਮੇਨਟੇਨ ਕੀਆ ਵਹਾਂ ਪੇ ਦੂਸਰੇ ਸਟੇਕ ਹੋਲਡਰ ਵੀ ਸਕਸੈਸ ਹੋਏ ਹੈ ਕੋਵਿਡ-19 ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਕੋ ਹੈਂਡਲ ਕਰਨੇ ਮੇਂ। ਤੋ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਇਸ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਇਸਮੇਂ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕੀਆ ਹੈ। ਜੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਸੀਗੇ, ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਰੋਲ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਬਖੂਬੀ ਕੀ ਲੋਕ ਅਸਲ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੈਂਟ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਹੋਣੇ ਕਿ ਆਖਿਰਕਾਰ ਕੀ ਕੁਝ ਬਦਲਾਅ ਵੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਕਹੀਏ ਕਿ ਚਲੋ ਜਿੰਨਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਮਾੜਾ ਵੀ ਰਿਸਪੋਂਸ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਰਿਸਪੋਂਸ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਾਰਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਹਜੇ ਵੀ ਲੋਕ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਦਲਾਅ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਮੈਨੇ ਜੋ ਇਹ ਸਰਵੇ ਸਟਾਰਟ ਕੀਆ, ਮੈਨੇ ਇਸਕੋ ਬੈਸਟ ਪੁਲਿਸਿੰਗ ਕਾ ਕਨਸੈਪਟ ਦਿਆ ਹੈ, ਔਰ ਬੈਸਟ ਪੁਲਿਸਿੰਗ ਕਾ ਮਤਲਬ ਯਹੀ ਥਾ ਕਿ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਸੇ ਰਿਸਪੋਂਸ ਪੁੱਛੂੰ ਕਿ ਕਿਆ ਪੁਲਿਸ ਸੇ ਵੋ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਹੈ। ਤੋ ਬੈਸਟ ਜੋ ਬੈਸਟ ਵਰਡ ਹੈ ਮੈਨੇ ਉਸੀ ਕੋ ਬੇਸ ਬਣਾ ਕੇ ਇਹ ਸਰਵੇ ਕੀਆ, ਉਸਮੇਂ ਬੀ ਬੈਸਟ ਮੇਂ ਬੀ ਫੋਰ ਬਿਹੇਵੀਅਰ, ਈ ਫੋਰ ਐਫੀਸ਼ੈਂਸੀ ਐਂਡ ਇਕਿਉਪਡ ਪੁਲਿਸ, ਐਸ ਫੋਰ ਸਰਵਿਸ, ਔਰ ਟੀ ਫੋਰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ, ਟ੍ਰੇਨਡ ਥੇ। ਤੋ ਜਬ ਮੈਨੇ ਇਨਕੋ ਬੇਸ ਬਣਾ ਕੇ ਇਨ ਇੰਡੀਕੇਟਰਸ ਕੋ, ਇਨ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਕੋ ਆਗੇ ਮੈਨੇ ਲੋਕੋ ਸੇ ਪੁੱਛਾ ਕਿ ਕਿਆ ਵੋ ਸਰਵਿਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਨੇ ਮੇਂ ਸਕਸੈਸ ਹੋਏ ਹੈ, ਤੋ ਲੋਕੋ ਨੇ 90% ਲੋਕੋ ਨੇ ਬੋਲਾ ਕਿ ਯਸ।
10% लोग सेटिस्फाई नहीं थे। कहीं पे पुलिस में ऐसे लोग भी हैं जहाँ पे वो रोल अपना रोल नहीं सही तरीके से, तो 10% लोगों का डिससेटिस्फेक्शन भी आया। लेकिन जहाँ पे लोगों का 90% सेटिस्फेक्शन था पुलिस के रोल को लेकर, क्योंकि जो आपका क्वेश्चन है कि क्या लोगों ने कुछ सजेशन दिए हैं या लोगों ने पुलिस के रोल को, पुलिस को ट्रेनिंग के रिगार्डिंग हम बात करते हैं, तो पुलिस ने ये उस सर्वे में हमने ये पाया है कि लोग पुलिस के रोल से तो इम्पोर्टेंट थे, लेकिन जैसे ही मेरा क्वेश्चन ट्रेनिंग की तरफ मूव करता था वो एफिशिएंट है काम करने में या नहीं। पुलिस ने COVID-19 सिचुएशन में एफिशिएंटली रोल प्ले किया है हर चीज़ में, मेडिकल में, सर्विसेज में, एंटरटेनमेंट में, जहाँ तक उनसे हो सका उन्होंने काम करने की कोशिश की। लेकिन जैसे ही मेरा क्वेश्चन ट्रेनिंग के सेगमेंट वेरिएबल की तरफ मूव किया तो लोगों के व्यूज़ थे कि यस पुलिस को इस तरह की सिचुएशन को आने वाले टाइम में भी कुछ अगर बायोलॉजिकल ऐसे कुछ भी वायरसेस या कोई भी अटैक आते हैं तो क्या पुलिस उनको हैंडल कर सकती थी। ये अचानक एक वायरस आया, पुलिस जिस तरह से थी वो फील्ड में उतरी। लेकिन जब इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पुट किया गया लोगों से या उनके सामने हमने क्वेश्चन रखे गए क्वेश्चन, तो लोगों ने बोला कि यस पुलिस को कम से कम मेडिकल प्री मेडिकल की ट्रेनिंग होनी चाहिए, फर्स्ट एड, हाउ टू टैकल विद द वायरसेस, इन्फेक्टेड पर्सन को कैच कैसे करना है, उसको एम्बुलेंस में कैसे, उसको एम्बुलेंस में लेके जाना है, कैसे हैंड ओवर करना है और खुद को वायरस से कैसे बचाना है। फर्स्ट क्वेश्चन ट्रेनिंग पे आया है कि कम से कम उनको बेसिक ट्रेनिंग फर्स्ट एड की और मेडिकल की होनी चाहिए, जो सबसे इम्पोर्टेंट इस सर्वे का मेरा एक फाइंडिंग निकली है। दूसरी चीज़ ये है कि कुछ लोगों ने यह भी बोला है कि पुलिस एक बहुत बड़ी फोर्स है जिसके अलग अलग काम है, लॉ एंड ऑर्डर इन्वेस्टिगेशन, लेकिन एक स्पेशल विंग होनी चाहिए इस सिचुएशन को सामने देखते हुए, जिसमें एक स्पेशल विंग जो सिर्फ इस तरह के अटैक्स या इस तरह के डिजास्टर से या पैनेडेमिक से को हैंडल कर सके, उसके लिए उनके लिए स्पेशल ट्रेनिंग होनी चाहिए। मेडिकल, वो मेडिकल बैकग्राउंड्स के लोग जो पुलिस में काम कर रहे हैं उनको उस विंग में होना चाहिए, उनके पास पीपी किट होनी चाहिए पूरे तरह से, मतलब जो भी उनके पास पीपी किट, ग्लास, ग्लव्स, हैंडल, कैच इक्विपमेंट्स, ये होने चाहिए। तो जे कुलदीप जी देखा जाए जिस तरह के नाल कई जगह पर, तो तुमने भी देखिया होनी तस्वीर कि जो लॉकडाउन करफ्यू का कितने उल्लंघन होंदा सीगा तो चीज़ों के पुलिस ने उत्थे सख्ती भी की है। इस चीज़ में लोगों ने की कोई एप्रीशिएट किया भी हाँ यह सख्ती होनी चाहिए सी, जिहड़ा इस सच तो मनिया जाए कि जे उन्होंने इन्नी ज़्यादा खुशी करती तो लोग मानते थे कि जेकर किसी ने सख्ती की है तो सही की है पुलिस ने। मैं आपको बताता हूँ कि जो मैंने ये क्वेश्चन मेरे इसका सर्वे का एक पार्ट भी था, ये क्वेश्चन मैंने बताया था एपिसेंट एंड इक्विप्ड पुलिस, तो जब पुलिस लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर रही थी तो लोगों को आपने देखा होगा कि शुरू में जब शुरू की COVID-19 के जो लॉकडाउन थे या कर्फ्यू था जो शुरू के दिन थे उसमें पुलिस ने बड़ा अग्रेसिव बिहेवियर दिखाया, मतलब उनके ऊपर पुलिस उसको पुनिट कर रही है, रोक रही है, मार रही है, तो उस चीज़ को भी लोगों ने इस बार प्रेज किया है। लोगों ने बोला कि कुछ लोग ऐसे हैं जो मतलब मान नहीं रहे, तो पुलिस के इस बिहेव को भी 70-75% के बीच में, जो मेरे क्वेश्चन थे, दो क्वेश्चन मैंने इस पे पूछे हैं कि क्या वो उन्होंने इस लॉ एंड ऑर्डर को सही तरीके से मेंटेन किया, तो 75% लोगों ने बोला यस, और जब मैंने बोला कि उनके अग्रेसिव बिहेवियर को आप सपोर्ट करते हो या नहीं तो वहाँ भी 75 एंड अबव लोगों ने ये बोला कि यस, यानी कि जनता कितना कितने समझती है कि जे कितने सख्ती करने की लड़ हैगी तो उत्थे सख्ती की जानी चाहिए है, जो कि इस बार पुलिस ने किया तो उन्होंने सही ठहरा था। कुलदीप जी जिस तरह के नाल पुलिस ने लोगों के जन्मदिन मनाए, सोशली इन्हू कह सकते हैं कि एक सोशली वर्क किया, तो समझ दो कि पुलिस को भी हम शायद एक गल समझ की लड़ है कि जेकर लोग साथ दे रहे हैं तो उन्होंने आपका जेकर कितने कोई चीज़ा बदलने की लड़ है तो उन्होंने भी आपका बदल लेना चाहिए, यानी कि यह सबक तो उन्होंने वास्ते भी है, बेशक उन्होंने अच्छाई सामने आई है। मैं आपको इसके बारे में ये कहना चाहता हूँ कि ये पुलिस की इमेज में, जो पुलिस की इमेज पिछले एक सेंचुरी से, मतलब अगर हम जब से पुलिस का एक्ट आया है या जो पुलिस है हमें 70 ईयर्स तो हमारे इंडिपेंडेंस को भी हो चुके हैं, जो इंडिपेंडेंट इंडिया, लेकिन उससे पहले भी अगर हम बात करें जो पुलिस की इमेज थी वो एक हम कहते हैं कि बड़ी वो थी कि 50% से ज़्यादा लोग इसको नहीं कहते थे, करप्ट कहते थे, लेकिन जो लोग जो इमेज 70 या उससे अब सेंचुरी हम कहते हैं कि नहीं इम्प्रूव हो सकी वो 60-70 दिन में चेंज हो गई है। तो पुलिस के पास एक बहुत अच्छा बेस बन गया है कि अगर वो अब अपनी इमेज को स्टेबल कर सके, उसके लिए उनको कम्युनिटी पुलिसिंग के कॉन्सेप्ट को, अपने बिहेवियर को, जैसे उन्होंने सर्विस COVID-19 के टाइम में प्रोवाइड की है, जैसे उन्होंने फेयरली लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन किया है, देखो इनकी इमेज अच्छी होने के लिए जो 60 दिन में कोई ऐसी वो मैजिक स्टिक नहीं थी कि चेंज हो गई है, चेंज इसलिए है क्योंकि उन्होंने अपना इसमें दो चीज़ें मैं कहता हूँ कि दो इंडिकेटर थे जो निकली हैं पुलिस से, फर्स्ट
करप्ट प्रैक्टिसेस खत्म हो गई थी, चांसेस नहीं थे करप्ट प्रैक्टिसेस, तो लोग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे थे, लोगों के घर जा रहे थे, लोगों को मेडिकल प्रोवाइड कर रहे थे। ये पुलिस की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो पुलिस के कहीं लैप्स थी, काफी लंबे से दौर तो देखने को मिली है कि पुलिस ने कितने नहीं इस चीज़ में, लोग पुलिस अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को, मैं कहता हूँ कि कुछ पुलिस ऑफिसर 50% पुलिस ऑफिसर कर रहे थे नहीं कर रहे थे, लेकिन COVID-19 में सब ने सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाई है। जिसको भी फूड चाहिए था, फूड डिस्ट्रीब्यूशन भी देखी होगी आपने, रॉ मटेरियल भी प्रोवाइड किया गया है, मेडिकल भी घर में जाके प्रोवाइड किए हैं, बड़ी हमारे सोशल मीडिया पे पिक्चर वीडियो भी हो रही हैं, न्यूज़ में भी आ रहा है, और लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने में भी ये है। तो और मेडिकल जहाँ भी जाते थे पुलिस वाले उनको लेके हॉस्पिटलाइज करा रहे हैं, उनको उनके फैमिली का ध्यान रख रहे हैं, बर्थडे मना रहे हैं, तो पुलिस के एक एज मिल गया है और पुलिस को इसको मेंटेन करना चाहिए इन फ्यूचर। यानी कि हुन चुनौती भी होगी कि आखिरकार जे तुसी आपकी छवि सुधार लिया तां इहनूं मेंटेन किवें करके रखना, क्योंकि चंगाई नूं जे कहिए कि किसी अच्छाई नूं मेंटेन करना मुश्किल हो जाता जबकि बुराई तो जो मर्जी तुसी कदा घटा लो। मेरे जो सर्वे के अकॉर्डिंग ये है कि पुलिस को जब एक एज, उनको अब एक एक हाई स्टैंडर्ड उन्होंने सेट कर लिया COVID-19 सिचुएशन में, पुलिस ने अपना रोल प्ले करके, अब इसको मेंटेन रखना पुलिस के लिए बहुत जरूरी है, एक डिफिकल्ट टास्क है, क्योंकि जैसे नॉर्मलाइज होगा पुलिस अपने पुराने रूटीन टास्क पे आएगी, इन्वेस्टिगेशन क्राइम को देखेगी, तो अब ये पुलिस कैसे उसको परफॉर्म करती है, पुलिस अपने सोशल बिहेवियर को चेंज करती है, पुलिस अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को बाद में भी मेंटेन रखती है, ये पुलिस के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि उन्होंने एक बड़े स्टैंडर्ड सेट कर दिए हैं और उसको मेंटेन रखना इन रूटीन वर्क्स इन नॉर्मलाइज सिचुएशन, ये एक डिफिकल्ट टास्क है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये हो नहीं सकता, इसके लिए उनको अपने बिहेवियर, अपना पोलाइट बिहेवियर, अपना ट्रेनिंग और अपनी सर्विसेज को ऐसे मेंटेन रखना पड़ेगा जैसे अब किया है। और सबसे बेस्ट है कि अगर वो कम्युनिटी, जैसे अब कम्युनिटी पुलिसिंग का कॉन्सेप्ट इसमें मर्ज हुआ है, लोग और पुलिस आपस में मिल के काम कर रहे थे, उसमें काफ़ी लोग सोसाइटी से, NGO से, रिलीजियस से फूड इन पुलिस को प्रोवाइड कर रहे थे और वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे फेयरली, तो ये एक कम्युनिटी पुलिसिंग का कॉन्सेप्ट है। जब तक पुलिस इसको सही तरीके से नहीं मेंटेन रखेगी तब तक स्टैंडर्ड अचीव नहीं किए जा सकते, और जो स्टैंडर्ड अभी अचीव कर लिए हैं पुलिस ने, अगर वो इन फ्यूचर भी इसको मेंटेन रख सकते तो ये पुलिस के लिए बहुत अच्छा होगा। बिल्कुल कहा जा सकता है कि सिचुएशन औखी सी, पर इस औखी सिचुएशन दे विच पुलिस ने जिस तरह के नाल रोल निभाया तो आखिरकार हुण कह सकते हैं, ये कहना भी गलत नहीं होगा कि लोगों ने पुलिस की इस पूरी छवि को एक्सेप्ट किया, उन्होंने चंगा कहा, पर हुण पुलिस वास्ते होर भी वड्डी चुनौती हो कि आखिरकार जे लोगों की अच्छाई ते चंगाई उन्होंने लई है तो इहनूं अगे वास्ते भी मेनटेन रखा जाए, पुराने रूप ना दिखाए जाण कि जिस तरह के नाल पुलिस ते भ्रष्टाचार के रूप लगते हैं, धक्के के रूप लगते हैं, तो हुण पुलिस के कोल एक चंगा मौका है कि जदों लोगों ने उन्हां दी कुटमार नूं भी अप्रीशिएट करता है, जबकि कितना कितने इस चीज़ की विरोधता भी बहुत थावें हुई सी, पर उन्होंने इस चीज़ नूं देखा कि शायद इन्हां कोल कोई होर हीला नहीं सीगा, पुलिस दे वास्ते भी एक वधिया मौका हैगा, ते दूजे पासे कह सकते हैं कि जिस तरह के नाल लोगों ने आपका रिस्पोंस दिता है दोनों शलाघाजोग ने, तो हम पुलिस को समझना होगा कि आखिरकार की इसी पैटर्न अगे वधा सकते हैं, औखा नहीं है, पर कह सकते हैं कोशिशों के नाल चीज़ को बनाया रखा जा सकता है। वीडियो जर्नलिस्ट कमल के नाल सुमित जोशी, डेली पोस्ट पंजाबी, चंडीगढ़।